नमस्कार, मैं रोशन लाल। आपको PAU एग्जीबिशन जो 14-15 को लगी है मैसी टेक्नो लिमिटेड से, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भी आज पहले से बहुत बढ़िया रिस्पांस है यहाँ पे, और बहुत ही बढ़िया जो है लोगों की गैदरिंग है। हमारे जो ट्रैक्टर नए लॉन्च हुए हैं उनके काफ़ी जो फीचर हमने लोगों को बताए हैं, उसमें जो रिस्पांस बहुत अच्छा है। हम आज और कल को मिला के 20 ट्रैक्टर सेल कर चुके हैं, जो अपने बॉस 253 और 9563 हमने 3 ट्रैक्टरों की लॉन्चिंग करी है। तो जो एग्रीकल्चर के हिसाब से हम बताएं कि भाई अगर हमारा जो बॉस ट्रैक्टर है ये ट्रॉली के लिए बेस्ट है, तो इसमें काफ़ी फीचर हैं, जैसे कि भाई इसकी जो ब्रेक है वो इंजन के थ्रू लगती है, और ये लो हाई में है। ये लेग गार्ड के साथ जो मतलब ट्रैक्टर है, इसका जो इंजन है अल्ट्रा इंजन है, इसका जो साइलेंसर है बहुत ही स्टाइलिश लुक में है, और 80-55 50 HP में जो लॉन्च किया है, आप देखें कितनी स्टाइलिश लुक के साथ इसको दिया गया। फ्रंट लाइटें जो दी है, और इसका जो हिस्सा है बहुत ही बढ़िया फ्रंट में जो दिया है कि भी इसकी उठने की दिक्कत ना हो। आप लोगों को देखोगे तो बहुत ही स्टाइलिश लुक में दिया हुआ है। एग्जीबिशन में हमने 5 ट्रैक्टर लगाए हुए हैं, उसमें से 9563 4 व्हील ड्राइव, 9563 2 व्हील ड्राइव, 8055 254 और 7235। इन पांचों ट्रैक्टर में जो हायर HP की रेंज में हम बात करेंगे तो 9563 है जो 63 की रेंज में है, और 4 व्हील ड्राइव में है। ये टोटल ट्रैक्टर जो है CRDI इंजन के साथ हमने लॉन्च किया हुआ है। इसी में CRDI इंजन के साथ इसको लॉन्च किया है। इसी में ही हमारे पास 4 व्हील में ये है, और 2 व्हील के अंदर भी जो ट्रैक्टर है वो हमने लगाया हुआ है CRDI इंजन के साथ। बहुत ही अच्छी लुक है और बहुत ही शानदार जो लुक के साथ ये लॉन्च किया हुआ डी प्लेटफॉर्म है, ठीक है सर। और इसके साथ सुपर शटल दिया हुआ है।